ऐसे जानवर जिनके बच्चे जन्म से ही खतरनाक पैदा होते हैं। नंबर 3 बेबी शार्क। शार्क के बच्चे अपने ही भाई बहनों को खाने लगते हैं और वो भी अपनी माँ के पेट के अंदर ही। अबे पहले ढंग से निकल के बाहर तो आ जा। नंबर 2 बेबी स्नेक। सांप के बच्चे पैदा होते ही अपने शिकार को पहचान सकते हैं और शिकार करने का दम भी रखते हैं। लास्ट वाला देखने से पहले अगर आपको कोई भी सब्सक्राइब का लाल बटन दिख रहा हो तो उसे दबा दो। नंबर 1 बेबी एलिफेंट। बेबी एलिफेंट वैसे शिकार तो नहीं कर सकते, लेकिन वो गलती से अगर आपके ऊपर बैठ गए तो आपकी जान ले सकते हैं, क्योंकि उनका वजन 100 से 150 किलो तक का होता है।